ओहो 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 ये लगु सरिता का वहता जल कितना सीतल कितना निर्मल हिम गिर के हिम से निकल निकल ये भी मल दूद सा हिम का जल कर कर निनाद कल कल छल छल तन का चंचल मन का भी हवल ये लगु सरिता का वहता जल कितना सीतल कितना निर्मल उचे सिखरों से उतर उतर गिर गिर की चटानों पर कंकड कंकड पैदल चल कर दिन भर रजनी भर जीवन भर ये लगु सरिता का वहता जल कितना सीतल कितना निर्मल हिम के पथर वे पिघल पिघल बन गए धरा का बार भी मल सुख पाता जिस से पथिक बिकल पी पी कर अंजल भर प्रदुजल नित जल कर कर नित जल कर भी कितना सीतल ये लगु सरिता का वहता जल कितना सीतल कितना निर्मल कितना को मल कितना बतसल कितना को मल कितना बतसल रे जननी का वह अंत इसतल जिसका ये सीतल करुडा जल बहता रहता योग योग अविरल गंगा यमुना सरियो निर्मल ये लगु सरिता का वहता जल प्यारे बच्चों ये कविता आप लोग सस्वर पाठ करेंगे याद करेंगे और जिसको लिखा था गोपाल सिंग नेपाली चमपारन बिहार में जन में गोपाल सिंग नेपाली को प्रिकत से बहुत प्रेम था इनकी रचनाओं में ये फ्रकति प्रेम इसपश्ट जलगता है उमंग, पच्छी, नीलमा, सावन, आदिनकी प्रमुख रचना है तो इस कविता का अर्थ समझते हैं, ये लगु सर्था का बहता जल, यानि की सर्था यानि की नदी, लगु मीन्स छोटी, इस छोटी नदी का बहता जल कितना सीतल, यानि कितना ठंडा, कितना निर्मल है, यानि कितना पवित्र है, हिम गिरी के हिम से निकल निकल, यानि की पर तो जो स्वर निकलता है उस स्वर्स के साथ तन का चंचल मन का विहवल ये लगु सरिता का वहता चल चलिए उचे सिखरों से उतर उतर उचे प्रवतों से उतरता है गिर गिर की चटानों पर बारवार गिरता है कंकड कंकड पैदल चल कर धीरे धीरे पैदल चलता रहता है दि प्रत्वी का पानी जल बन जाते हैं शुक पाता जिससे पथिक विकल और जिससे राष्टे में निकलने वाला राहेगीर पी पी कर अंजली भर म्रद जल तो अंजली यानिके उंजली से पानी पी पी कर पथिक जो है सुख पाता है नित जल करें भी कितना सीतल और इतनी सूरज की रोशनी में जलता रहता है फिर भी कितना सीतल कितना ठंडा है ये लगसरता का वहता जल कितना कोमल कितना बतसल कितना कोमल कितना बतसल बतसल मीन्स पुत्रबत इसने करने वाला और कोमल भी है रे जननी का वह अंतस्तल जैसे मा का हिर्दे होता है जैसे मा का हिर्दे होता है उसी तरह कोमल है जिसका ये सीतल करोडा जल और बहता रहता है युग विरल जिसका जल उस नदी का जल हमेशा हमेशा ब बहता जल और इस छोटी सी नदी का जल बहता रहता तो इस कविता को आप बार-बार पढ़ेंगे और इसको याद भी करेंगे और आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब करते हैं जैसे के आंगे हम जो भी वीडियो अप्लोड करें वो सभी आप तक पहुंचते रहें